It's just about how many people are going off from the planet right now. And it feels like at some places there is a lot going on in people's places. So let's get our health together and let's really understand about the skin and how we can make our life a better place to be in, because most of us live our life as if, you know, it's a duty, it's a responsibility, and really we aren't sitting down, pausing, and understanding ourselves. Most of us dip into work or other things so that, you know, जो भी चल रहा है हमारी जिंदगी में वहां से हम अपने आप को डिस्ट्रैक्ट कर सके. And last 2 years have been very trying for people with a job loss of 70%, retirement ages. You know, it's like suddenly this need of being secure and structured together becomes very difficult. Namaste, Manjushri, and let's go to the slides right now and let's understand how our body is so connected with what happens in everyday life. Some of you heard that Sujata lost her brother-in-law last night, and deeply acknowledge her for being here at on this platform despite that. So I completely acknowledge her for being so dedicated. And let's go here and let's understand how our skin and our relationships are so connected. You know, when I first started learning about human body, if I work on the body part of it, BODY, can you all write down this word, BODY? Let's start from the very beginning. BODY, and just see what are the other words in it. All of you know how I break the words, BODY. Let's see if you can pick up what are the other words in it. And today we're going to learn life lessons for healthy skin. We're going to understand and get better understanding of the skin and get to know our skin in a better way. But first, before we even go to the skin, I want you to get BODY, pick up this word and see what you see in this word. Then I am right now introducing Get Set Up at the same time. We're going to look at the meta meanings of the skin. We are going to look at the skin problems. We are going to understand our body psyche connection, and we're going to let go of the distorted views that or understandings that we have. So I'm really hoping to get from you today the meta meaning, or first, even before we go to the skin, what does the body mean to you? So I'm going to take off these slides right now, and I just want you to see how many people have got the meaning of BODY. Anybody? Anybody wants to try BODY? I wrote it on the chat, ma'am. Okay, let me go on the chat. Sujata says beginning, origin, youth, deserve. Okay. Okay, let's get back. I'm so interested in these words because words tell us a lot. Manjushri says bold, die. Okay, very good. You're very close. Anything else? Anybody else wants to pick up another meaning of what I'm asking for right now? And how you can actually look at the body parts with their names, and how you can actually derive a lot. Body balance, oneness, diplomatic, yin and yang, old. Chaliye, yahan dekhte hain. Let's do this. I love it. I love it because your body is something that comes to you as a date of birth and year attached to it. Do you get that? Is equal to D for date of birth with year attached to it. So आप कब पैदा हुए थे इस इफ आई टर्न द वर्ड्स अराउंड इट बिकम्स डेट ऑफ बर्थ विद ईयर. इंटरेस्टिंग हाँ, हाउ आवर बॉडी इज नॉट समथिंग दैट इज परमानेंट. एंड इफ योर बॉडी इज नॉट परमानेंट देन योर रिलेशनशिप विद यू एंड विद द वर्ल्ड इज नॉट परमानेंट. इट्स अबाउट 50 years टू 70 years टू 80 years टू 90 years. Very few go up till 100 years. So Sujata ji, your brother-in-law's date, we asked how old was he? You said 70 something. Now we are looking at these many years of your existence on this planet Earth.
And throughout our existence, we have one thing in common. And what is it? What is it? We have our skin covering our whole body. And throughout these years of your existence, you have the skin. In the skin is the kin, and kin means my relationships. So I break the word down. That's the date of birth. And in my skin is the kin. And kin means... Our relationships. Relationships with who? First relationship with ourselves and then with the whole world. So first the relationship is with who? With ourselves. And then the relationship is with the world. This is what your skin tells you. Got it? And just like every part of your body, if you have one hand, you have two hands actually, not one hand. You have one side of the body, which you call yang, and the other side yin. One side creative, one side logical. That means God gave you everything in one body. Similarly, the skins that you have are not one, but two. How many skins do you have? You have two skins. How many skins? Two skins. वो जैसे होता है ना एक लोगों को दिखाने वाली एक really काम करने वाली. So एक जो आप skin दिखाते हो लोगों को वो है बाहर की त्वचा. This twaja, ye hai dikhane wali, ye wali twaja jo upar ki hai jo aapko nazar aati hai. This is the largest organ in the body, sabse badi organ body ki. Ye jo upar dikhai deti hai, can you touch your skin? Just touch your skin. Ye jo bahar dikhai deti hai, jab aap touch karte ho to feeling aati hai na? ये जो फीलिंग आपको दे रही है बाहर की तरफ वो स्किन ऊपर की स्किन है. एंड दिस टॉप स्किन इज कॉल्ड द एपिडर्मिस. वेरी गुड मंजुश्री, याद है आपको. एपिडर्मिस मींस अबव, ऊपर की, अराउंड, और डर्मिस का मतलब अंदर की स्किन. एपी मींस अराउंड स्किन. सारी बॉडी के इर्द गिर्द गोल गोल घूमने वाली आपकी स्किन, मतलब आपके किन, आपके रिलेटिव्स हर जगह मौजूद है. दूरबीन लेके हर जगह आपको वॉच कर रहे हैं, इसीलिए आप कहते हो हाय द सोसाइटी. यू आर एक्चुअली नॉट सेइंग समथिंग रॉन्ग. सोसाइटी इज वॉचिंग यू. नो, द सोसाइटी इज इन यू, इन योर स्किन. योर कल्चर इज इन योर स्किन. कैसे? चलिए दो सेकंड के लिए. फ्रॉम द कॉम्प्लेक्शन डू यू ट्राई सर्चिंग कि कहां का इंसान है? यस नो? यस. चाइनीज, जैपनीज आईज बता देगी, फेस बताता है. अफ्रीकन्स का स्किन अपने आप बताता है. राइट. फ्रॉम द कलर ऑफ द स्किन, द टेक्सचर ऑफ द स्किन, एंड वे वी डेकोरेट आवर स्किन. Without the person talking, you can make out ki ye kahan ka insaan hai. An Indian who is staying in India, in a village, and an Indian who is staying outside the country for many, many years. The way their skin is entirely different. So we mark the difference from, we can find out in our skin. In our skin is everything. In our skin is our culture. In our skin is how status. In our skin is color.
in our skin is the country. We carry the chop on us. Can you imagine? We carry a chop in our skin. Now, let's go to a very small child. And what is dermis before we go to the next point? Can you all pick up your skin like this? ये जो ऊपर के हाथ में आपकी स्किन आई है ये है एपिडर्मिस. यहाँ पे है नर्व्स जिसकी वजह से आपकी बॉडी सेंसिटिविटी फील करती है. यू डू दिस यू कैन फील करके देखो. यू डू दिस यू कैन फील. शाबाश. यू कैन फील द टिकलिंग द गुड एंड द बैड टच. सो ऑल द फीलिंग्स आर इन द आउटर स्किन. You can feel a lot of things. He got on my nerves, but nerves are in your skin. So he got into your skin. If you say he got on my nerves, it's not just your nerves, he got in your skin. Aur ye jo skin hai, har organ ke ird gird hai. Yahan tak samajh gaye? You maximum reach your face with the creams and you will put your cream like this to moisturize it. बाहर की त्वचा ये भी बताती है कि आपकी स्किन रूखी है कि मॉइस्ट है. चलिए इसका क्या मतलब हुआ मेटाफोरिकली. बाहर की त्वचा ये भी बताती है कि आपकी स्किन ड्राई है कि आपकी स्किन मॉइस्ट है. इसका मेटाफोरिकली क्या मतलब हुआ. एनीबडी वांट्स टू टेक अ डिग. ऑयली स्किन एंड ड्राई स्किन फॉर सैडनेस. यस ड्राई स्किन इज फॉर सैडनेस. मतलब क्या सोच रहे हो तो वो स्किन भी ड्राई हो रही है पेल हो रहे हैं हम लोग उधर. शाबाश मंजुश्री. तो अंदर अगर जो हम महसूस कर रहे हैं हमारी स्किन बाहर भी वो महसूस कर रही है. अगर अंदर अंदर हम जुदा फील कर रहे हैं लोगों से तो वी कांट फील मॉइस्ट. वी कांट फील हाइड्रेटेड. हाइड्रेटेड का मतलब क्या होता है. पानी. हमारी बॉडी अगर हम लोग कहाँ से पैदा हुए थे. वी वर ऑल बॉर्न आउट ऑफ द वॉटर. वी वर ऑल सी एनिमल्स. सो वो कहानी याद है आपको. मछली जल की रानी है. रानी है जीवन उसका पानी है. हाथ लगाओ जाती बाहर निकालो मर जाती. वेरी गुड. सो मछली जल की रानी है जीवन इसका पानी है. और पानी का मतलब हमारे रिलेशनशिप्स. अगर आप डिहाइड्रेट हो गए तो आप गए. सो व्हेन वी हैव आवर लव्ड वंस अराउंड अस वी आर हाइड्रेटेड. व्हेन वी हैव आवर लव्ड वंस अराउंड अस जो हमें प्यार करने वाले अगर हमारे इर्द गिर्द हैं तो हमारी स्किन और त्वचा ऐसे ग्लो करती है. क्यों. क्योंकि उनका प्यार हमारे चेहरे पे रिफ्लेक्ट करता है. और अगर हमने सैड सैड न्यूज सुनी जैसे आज सुबह सुबह सुजाता के ब्रदर इन लॉ की. वी फील सैड एंड व्हेन वी फील सैड वो पानी जो है हमारी त्वचा का उसके ऊपर इमीडिएटली असर होता है 10 दिन के बाद नहीं. और अगर आप ऐसे लोगों के साथ रह रहे हैं जो रेगिस्तान है जिनको प्यार करना आता ही नहीं है. हु विल यू बिकम. A desert without water and a desert without water is skin without water. A skin without water is dehydrated skin. A dehydrated skin means paas ho tum magar kareeb nahi. Samajh gaye. Matlab aap ikatthe ek bistre pe so to rahe ho lekin pyar mohabbat gul sa ho gaya. And that's going to impact your स्किन. और आपको पता है सबसे पहली स्किन वॉज यूज फॉर फीडिंग द बेबी. कितने लोगों को ये पता है कि पहली त्वचा वॉज नॉट जस्ट यूज कि सामने वाले लोग स्किन है उसके अंदर. यू एक्चुअली यूज द स्किन टू नर्चर अदर पीपल. आज भी जानवरों की स्किन आपको प्रोटेक्शन के लिए इस्तेमाल करते हो आप जैकेट के फॉर्म में. यू आर प्रोटेक्टिंग योरसेल्फ फ्रॉम विंटर प्रोटेक्टिंग योरसेल्फ फ्रॉम डाइंग. बट स्किन इज एक्चुअली यूज्ड एज अ फीडिंग टूल. योर ब्रेस्ट ग्लैंड इज नथिंग बट स्किन. कितने लोगों को ये पता था.
चलिए फटाफट म्यूट करके बताइए कितने लोगों को ये पता था कि स्किन जो है हमारी नर्चर करने के भी काम आती है. नहीं पता था ना. तो व्हेन यू से शी इज गॉट ब्रेस्ट कैंसर, शी इज एक्चुअली गॉट द फर्स्ट स्किन वॉज यूज टू नर्चर बेबीज. स्वेट ग्लैंड जो थे वो नर्चर करने के काम आते थे, बच्चे को दूध पिलाने के काम आते थे. विच लेटर बिकेम आवर इन एवोल्यूशन ब्रेस्ट ग्लैंड्स. ग्लैंड मीन्स अ लैंड ऑफ जनरेशंस, अ लैंड विच हैज गॉट समथिंग दैट दे कैन गिव टू द अदर्स. आप जब अपनी नानी दादी के पास जाते हो तो वो आपको क्या करते हैं, बेटे ये मेरे से पैसे ले लेना, कुछ ले आना अपने लिए, कहते हैं ना. या आप करते हो ना अपने बच्चों के साथ. सो यू आर a land where something is kept like a bottle which is a nurturing bottle. So our skin, फटाफट चलो करेंगे इकट्ठे. Skin का क्या मतलब हुआ? What is the skin मतलब? फटाफट. Skin means skin of relations. Very good. It's a place of relationships. और पूरी body ऊपर से लेके नीचे तक आपकी skin के साथ covered है. क्या आप सोच सकते हो जब आपको चोट लगती है तो क्या कटता है सबसे पहले? स्किन कटती है पहले. वेरी गुड. और फिर क्या होता है जब स्किन कटती है? उनको अटैक करता है, ब्रेन में चोट आती है. अगर मंजुश्री यहाँ पे आपको चोट लगी और ये स्किन कट गई तो क्या निकलेगा बाहर? उसके बाद ब्लड निकलेगा. तो जस्ट लाइक दैट जब हम रिलेशनशिप्स को काटते हैं तो क्या निकलता है? तुम्हारी आइडेंटिटी पे फर्क पड़ता है. तो जब तुम्हारी आइडेंटिटी के फर्क पड़ता है तो तुम्हारी स्किन के ऊपर फर्क पड़ता है. ओके, आई एम गोइंग टू स्टॉप हियर. आई वांट पीपल टू आस्क क्वेश्चंस एंड लेट्स रियली लुक एट द डिजीजेस टुडे ऑफ द स्किन. फटाफट हु हैज अ क्वेश्चन टू आस्क ओवर हियर? मैम कैन आई आस्क? आई एम शिराज. प्लीज शिराज गो अहेड. मैम सिंस अ फ्यू मंथ्स आई एम फेसिंग लॉट ऑफ इचिंग ऑन माय स्किन, मतलब है स्कैल्प में, लेग्स में, ऐसे. तो आई डोंट नो व्हाई. ठीक शिराज, अभी हमने बहुत अच्छा शिराज जाना नहीं, आप यही रहना. सो वी आर टॉकिंग अबाउट नाउ इचिंग. इचिंग का मतलब क्या होता है इंग्लिश लैंग्वेज में? लॉन्गिंग. इचिंग का मतलब क्या होता है? आई एम इचिंग टू मीट दिस पर्सन मीन्स व्हाट? आई एम लॉन्गिंग टू मीट समवन. और इन्होंने कहा मेरे सिर में बहुत इचिंग होती है, मींस डैंड्रफ. वेरी गुड. कौन था शहराज आपकी जिंदगी में जो आपको ऐसे करके शाबाशी देता था? फादर. कोई है कभी ऐसे कि जिसने आपको ऐसे करके बोला हो शहराज आप बहुत अच्छे बच्चे हो, ऐसे कोई था आपकी जिंदगी में? मतलब आई एम क्लोज टू माय फादर नाउ, ही इज 80. Yes. So, Abhi is not well. So, बहुत अच्छी बात करी. तो are you longing to meet him? Yeah, I'm actually with him only right now. But I have to go back to my house. दो तीन दिन में रहती हूँ और फिर चली जाती हूँ. उनको dementia हो गया है तो. शाबाश शराज. देखिए आपने कितनी बढ़िया से बात करी. जब मैं मेरे घर पे होती हूँ तो मुझे इच्छिंग होती है कि मैं मेरे डैड के पास रहूँ. क्यों? क्योंकि अब उनकी तबीयत ठीक नहीं है. और जब मैं डैड के पास हूँ तो मेरे जाने का वक्त आ जाता है. तो मेरी त्वचा क्या खींच रही है दो बाउंड्रीज के अंदर? मेरे घर की बाउंड्री के अंदर और मेरे बाहर की बाउंड्री के अंदर. इसके अंदर मेरे अंदर लॉन्गिंग है 24 घंटे. और लॉन्गिंग किस चीज की है? लॉन्गिंग ये है कि मेरे माँ बाप, मेरे फादर ठीक रहे. ही शुड हैव हेल्थ एंड एवरीबडी वॉन्ट्स देयर पेरेंट्स टू लिव फॉरएवर. पता है एक वक्त आता है जब हम उनसे लड़ते हैं, अपने रिश्तेदारों से लड़ते हैं. और फिर एक वक्त आता है जब हम चाहते हैं कि वो कभी कहीं ना जाए. तो शराज सॉरी आपकी आंखों में आंसू दिला दिए, लेकिन इसके ऊपर काम यही है कि आपने हर रोज अपने फादर को जब आप मिलती हैं तो उनको ऐसे पकड़ के प्यार दीजिए और उनको कहिए और उनके सिर पे ऐसे राहत रख के बोलिए कि डैड इतने सालों से आपका हाथ मेरे सिर पे था, अब मुझे लगता है कहीं हाथ निकल ना जाए, इसलिए मैं आपको हर रोज मैं आपके सिर को हाथ लगा के थैंक यू बोल रही हूँ.
समझ रहे हैं शरा, समझ गए आपकी इचिंग का मतलब? यस। थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया। चलिए मंजुश्री, आप कुछ पूछ रहे हैं, क्या पूछ रहे हैं बताइए। मेरे मेरे हाथ में दाने दाने होने लगे हैं। कब से? और ये आफ्टर माय हस्बैंड्स डेथ ये दाने दाने होने लगे हैं। राइट के लेफ्ट? राइट में ज्यादा। राइट में ज्यादा। और आप जरा बताएंगे हमें आपकी डोमिनेंस कौन सी है, राइट हैंड की के लेफ्ट हैंड की? राइट राइट हैंड की। सो इनकी है राइट हैंड की डोमिनेंस। और राइट हैंड अकॉर्डिंग टू द बॉडी मैप मींस हस्बैंड। और इन्होंने क्या कहा, मेरे हस्बैंड की डेथ के बाद ऊपर की तरफ इनके दाने होने लगे, हाथ के अंदर भी हैं? नहीं, सिर्फ ऊपर की त्वचा है। ऊपर, ऊपर। और सिर्फ आर्म हाथ के ऊपर ही है कि इसके ऊपर भी है? नहीं, खाली इधर। खाली इधर। ओके, नाउ अंडरस्टैंड, ये बाहर का जो है, दिस इज गॉट टू डू, दानास आर शोन व्हेन वी नीड प्रोटेक्शन। अब आपको दानों की कहानी सुना देती हूँ, ठीक है? अगर कोई चला बैटल फील्ड पे लड़ाई करने, तो वो सामने क्या पहनेगा? अगर कोई बैटल फील्ड पे लड़ाई, वॉरियर ड्रेस पहनेगा, मतलब वो क्या करेगा, आगे एक अपने एक शील्ड लगा लेगा। शील्ड क्यों लगाएगा? शील्ड प्रोटेक्ट करने के लिए अपने आप को। शाबाश। तो हमारी ह्यूमन स्किन कुछ ऐसी है कि इतनी बढ़िया है कि आपने छोटे बच्चों को जमीन के ऊपर चलते देखा है, जो बेगर बच्चे होते हैं उनके पास शायद जमीन के ऊपर चलने के लिए चप्पल नहीं है, भगवान ने दी, लेकिन स्किन दी है। और पैर का चमड़ा उनका डबल हो जाता है, किस लिए? क्योंकि वो बेयर फुटेड जाते हैं, इसलिए वो मोटी होने लग जाती है चमड़ी, पर प्रोटेक्ट करने के लिए। यस, वो जगह को नेचुरल चप्पल देते हैं, है ना? क्योंकि अगर वो जमीन पे, गर्म जमीन पे चलेंगे तो वहां पे तपती जमीन उनके पैरों को खा जाएगी। इसलिए कुछ इतना बढ़िया होता है हमारी स्किन के अंदर कि वहां की स्किन डबल हो जाती है। जब वो बच्चे चलते हैं तो उनको एहसास नहीं होता अब गर्मी का एनी मोर। क्यों? क्योंकि डबल स्किन हो गई है। तो मंजुश्री की जिंदगी में इनके ऊपर की तरफ ये वाली स्किन के ऊपर दाने हो गए, ये वाली स्किन को प्रोटेक्शन की जरूरत है। और ये वाली स्किन बिल्कुल वो बच्चों की स्किन की तरह जो पैरों के नीचे डबल स्किन क्रिएट करती है, ऐसे ही इन्होंने यहाँ डबल स्किन क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं, ताकि अपनी जिंदगी में अगर किसी को हटाना हो तो इनको महसूस ना हो कुछ भी। कुछ समझ आ रही है मंजुश्री? थैंक यू। होता है? थैंक यू। कुछ फिट होता है मंजुश्री? बहुत कुछ फिट होता है, क्योंकि हस्बैंड और फादर संग संग में मरे थे, तो दोनों प्रोटेक्शन तो ओवर हो गया ना मेरे लिए, तो वो फर्क पड़ रहा है लाइफ में मेरे। थैंक यू जी। तो आपको सिर्फ यही एहसास अपने आप को दिलाना है, वो ये है मंजुश्री कि आप प्रोटेक्टेड हैं। दिन में 15 बार 20 बार खुद को कहिए, खुदा मुझे प्रोटेक्ट कर रहा है, आई एम प्रोटेक्टेड। यस। और ये आपकी प्रॉब्लम धीरे धीरे खत्म होनी शुरू हो जाएगी। चलिए कोई और है। थैंक यू मंजुश्री, बहुत शुक्रिया। आई वांट टू से डीप थैंक यू टू ईच एंड एवरी वन ऑफ यू हु इज इवन आस्किंग क्वेश्चंस। आगे बढ़ने से पहले एनीबॉडी एल्स हैज एनी क्वेश्चन? ओके, चलिए आगे चलेंगे। अगर सवाल नहीं है और इतनी फटाफट से आगे चलते हैं, तो How do you see skin as an organ? आप कैसे देखते हो स्किन को? हमने दो बढ़िया से आपको एग्जाम्पल दिए, पर आप अपनी त्वचा को कैसे देखते हो? आपको क्या लगता है फंक्शन क्या है आपकी स्किन का, और कितनी सारी लेयर्स हैं? इसका जवाब तो मैंने आपको दे दिया कि दो लेयर्स हैं हमारी स्किन की। ऊपर की जो स्किन है वो हमारे को फील कराती है, जो उसके नीचे की स्किन है, इसके नीचे की जो स्किन है उसका चमड़ा बनता है, दैट्स द कोरियम। That is from where you wear your leather jackets या कोलापुरी चप्पल्स, उस स्किन की बनती है, आपकी स्किन की नहीं, जानवरों की स्किन की। पर हमारी स्किन एक जैसी है, सिर्फ थोड़ा बहुत टेक्सचर में और कलर्स में फर्क होता है ना। क्या लगता है आपको कि स्किन का फंक्शन क्या है? एक फंक्शन, दो फंक्शन मैंने बताए। एक फंक्शन बताया आपको कि सेंसिटिविटी लाना, दूसरा आपको मैंने फंक्शन बताया प्रोटेक्शन करना, और मंजुश्री का हमने एग्जाम्पल भी दिया, और मंजुश्री की श्री को बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन और क्या फंक्शंस होते हैं स्किन के? एनीबडी, व्हाट आर द अदर फंक्शंस ऑफ द स्किन?
Sonata. It is like a dress. What we are actually, it is a God given us a gift as a dress. ऊपर से हम कपड़े पहनते हैं is a different thing, but this is a dress. बिल्कुल, ये आपकी हर रोज की रहने वाली, आप कपड़े पहनो ना पहनो, गॉड ने आपको कपड़ों के साथ पैदा किया है, स्किन के साथ पैदा किया है. ये हम ह्यूमन बीइंग्स हैं जिन्होंने मोरालिटी का इश्यू डाल के उसको कवर किया है, लेकिन रियलिटी में हमारी स्किन हमेशा से बालों के साथ कवर्ड थी, जस्ट लाइक एनिमल्स की बालों के साथ कवर्ड है. आज धीरे धीरे हमने बालों को कॉस्मेटिकली गलत फहराना शुरू कर दिया है. हम स्किन के बालों को निकाल देते हैं, विच मीन्स हम बहुत सारी प्रोटेक्शन को निकाल देते हैं, बिकॉज हमारे को देखने में अच्छा लगना चाहिए. अगर आपकी स्किन के ऊपर कहीं बाल आ रहे हैं तो समझिए कि वो नेचर इज डूइंग समथिंग दैट इज रिक्वायर्ड. पर हम कहाँ समझने वाले हैं, लेजर, आईब्रोज, स्किन वैक्सिंग, बहुत कुछ कर रहे हैं. क्या ये गलत है? गलत कुछ भी नहीं. समझने की जरूरत है कि बालों को आपको मिले थे प्रोटेक्ट करने के लिए, ताकि आप बहुत सारी चीजों से, बहुत सारे डिजीजेस से बचे रहो. पर वो देखने में ना अच्छे नहीं लगते, इसलिए हम निकाल देते हैं. निर्मल जी, आप कुछ कहने की कोशिश कर रहे थे, अनम्यूट कीजिए और बोलिए. बहुत दिनों के बाद आपकी आवाज सुनने को मिल रही है. मैडम, मैं यही कह रही थी कि ड्रेस करती है और ब्यूटी देती है, स्किन, स्किन बिल्कुल देती है जी, बिल्कुल देती है. और हमने उसको अलग अलग मीनिंग दे दिए, तू गोरा है, तू काला है, और हमने उसमें ब्यूटी डाल दी है और स्टेटस डाल दिया है कि अगर किसी की त्वचा इतनी साफ नहीं तो इसका मतलब वो इतना सुंदर नहीं. हमने बहुत बेकार वाली बातें करी हैं, पर क्या करें, हम हैं ही ऐसे. क्योंकि हमें लगता है कि जो हमारे को दिखता है और अच्छा लगता है उसी को हम बोलते हैं कि दिस इज वेरी गुड. सो इसे भी समझ लेते हैं थोड़ा. आपके स्किन का कलर मेलानिन करके एक टिश्यू है जिससे आता है, ठीक है. अब इसको आप समझिए जैसे कि एक कर्टन है आपकी स्किन के नीचे. क्या है? एक कर्टन है स्किन के नीचे. आपकी स्किन आपको सिर्फ वैसे नहीं प्रोटेक्ट करती, आपको सन रेज से भी प्रोटेक्ट करती है. वो कैसे? जब बहुत धूप होती है तो आप क्या करते हो घर में? जब बहुत धूप होती हो तो शोभा क्या करते हो? आपने अनम्यूट किया हुआ इसलिए आपसे पूछ रही हूँ, क्या करते हो? मैम, आई विल, इफ इट्स वेरी हॉट मैम, हाँ जी, या विल स्विच ऑन द फैन और द एसी. आई डोंट हैव एन एसी सो आई स्विच ऑन द फैन और ओपन द विंडोज. ओके, क्या आप कभी पर्दे भी करती हैं क्योंकि धूप बहुत आ रही है? यस मैम, यस मैम. Close the curtain. Yes. करते हो ना, आप draw करते हो ना curtains? Yes, ma'am. If it is too hot, then what will you do? You'll draw the curtains. Yes, ma'am. Similarly, जब बहुत जगहों पे बहुत ज्यादा गर्मी होती है तो हमारी स्किन एक पर्दा नीचे से लगाती है, मेलानिन का पर्दा, जिसकी वजह से हमारी त्वचा का रंग थोड़ा सा गहरा हो जाता है और हम इस प्रोटेक्शन को गलत समझते हैं. तो मतलब कहने का यह है कि अगर आपकी स्किन प्रोटेक्ट होनी बंद हो जाए तो आप बड़े खुश होंगे क्योंकि आपका स्किन का कलर सफेद लगेगा. वी आर गोइंग आउट ऑफ आवर वे टू गेट आवर स्किन फेयर एंड लवली फॉर मेन, फेयर एंड लवली फॉर वेमेन, फेयर एंड लवली. पता नहीं वो फेयर एंड लवली के साथ आपने क्या कहाँ जाना है. पहले तो आप स्किन के बाल निकाल देते हो क्योंकि दैट इज कंसिडर्ड नॉट ओके फॉर यू, कि आप नॉर्मल कैसे लग सकते हो. यू शुड लुक एक्स्ट्राऑर्डिनरी, नॉट ऑर्डिनरी. चलिए कोई बात नहीं. उसके बाद आपने, अगर आपकी स्किन थोड़ी सी डार्क है बिकॉज एक जगह पे जहां से आप ओरिजिनली आपके एंसेस्टर्स आ रहे हैं, ये सिर्फ आपका अभी का नहीं है, जहां से आपके एंसेस्टर्स आ रहे हैं वहां धूप बहुत होगी और धूप से प्रोटेक्ट करने के लिए आपकी स्किन ने नीचे एक कर्टन सा लगा दिया और वो कर्टन लगाते ही आपने कहा हाय मेरी त्वचा काली कैसे हो गई, अब मैं धूप में जाऊंगा ही नहीं. और बाहर की कंट्रीज में, यूरोप जब मैं पहली बार गई और रहने गई तो मैं बहुत हंसी. गेस वाई? क्योंकि वहां के लोग अपनी त्वचा से खुश नहीं है, कहते सारे के सारे सफेद गोरे गोरे घूम रहे हैं, क्या फायदा. वो टैनिंग वाले सलून्स में जाते हैं, अपनी त्वचा को काली कराने जाते हैं. तो ऐसे ही एक स्पा में मैं पहुंच गई
मुझे क्या पता था यहाँ टैनिंग होती है, हमारे तो देश में कभी सुना ही नहीं कि टैनिंग होती है। हाँ धूप में बैठ जाते हैं हम, टैनिंग हो जाती है, इतना आसान है, कोई मशीन के नीचे थोड़ा ना बैठना पड़ता है या रूम के अंदर थोड़ा ना टैनिंग के हम लोग डालते हैं। तो मैं उस रूम में गई, हम तीन इंडियन लेडीज थी और साथ में उन्होंने ना वो लैंप्स ऑन कर दिए क्योंकि वो टैनिंग लैंप्स थे। तो उनसे पूछा ये क्या है, कहते ये टैन करने के लिए है। तीनों इंडियन विमेन एक दूसरे को देख के कहती है नहीं नहीं यहाँ से भागे, हम तो जिस कलर के हैं बाहर जब तक निकलेंगे हम दूसरे कॉन्टिनेंट के लगेंगे। तो आप समझ लो कि हर देश के दिमाग में स्किन को लेके और स्किन को बदलने की जरूरत बहुत है। इससे आपको ये हिंट मिलेगा कि जो भी हमारे रिलेटिव्स होते हैं ना उनको हम बदलना चाहते हैं, उनकी शक्ल अकल विचार, क्योंकि हमारे लिए जो हमारे पास है कहीं पे आके हम उससे खुश नहीं, क्योंकि ऑर्डिनरी लगता है। अगर 10 लोग एक जैसे हैं तो हम उनसे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होना चाहते हैं, अलग होना चाहते हैं। एंड एट द सेम टाइम व्हेन वी आर डिफरेंट वी आर क्राइंग कि हम एक जैसे क्यों नहीं। तो माइंड मेकअप कर लो यार, क्योंकि आपकी स्किन का कलर भी बहुत कुछ बता रहा है आपके बारे में। ओके यहाँ पे 2 मिनट के लिए हॉल्ट करते हैं। एनी क्वेश्चंस एनीबॉडी हैज, एनी क्वेश्चंस एनीबॉडी हैज। आज जनता बहुत शांत है, सुबह सुबह नींद पूरी नहीं हुई क्या सबकी? आई हैव 3 टाइप ऑफ कलर इन माय फेस इज एक्चुअली मतलब एकदम विटिश नहीं बोलूंगी, थोड़ा गोरापन है, बहुत गोरा भी नहीं है, हाथ थोड़े सांवले, पैर मेरे बहुत गोरे हैं क्योंकि पैरों को एक्सपोजर मिला नहीं सूरज का। नहीं नहीं ऐसा बात नहीं है, एक्सपोजर बराबर मिला था, ऐसा बात नहीं। मेरी ग्रैंड मदर के एक्चुअल में पैर एकदम गोरे थे, वो खुद सांवली थी। शाबाश मंजुश्री, आज आपने कुछ ऐसी बात करी जो सबके लिए सोचने वाली है। हमारी त्वचा का रंग हमारे एंसेस्टर्स से मिलता है। आर वी नॉट कैरिंग आवर एंसेस्टर्स इन आवर स्किन? आर वी नॉट कैरिंग द मेमोरीज ऑफ आवर एंसेस्टर्स इन आवर स्किन? यस और नो? यस यस। शाबाश, उनकी त्वचा, उनके त्वचा का रंग, उनकी ड्राइनेस, मतलब सिर्फ हमारी नहीं है, पुश्तों से आती हुई कहानियां हमने अपनी ये त्वचा के अंदर कैरी करी हैं। पुश्तों से आती हुई ये स्टोरीज हमने इनको कैरी किया है। कैन यू इमेजिन, योर होल स्किन इज अ मैसेंजर ऑफ योर एंसेस्टर्स, यू आर कैरिंग रिलेशनशिप्स फ्रॉम सो फार। और जब आप ही के रिलेटिव्स खड़े होके बोलते हैं ये गोरी है, ये काली है, ये हमारे घर जैसी नहीं है, ये हमारे घर जैसी है, कैसा लगता है? ओहो, जैसे किसी ने तीर चला दिया, हमको बोला कि हम उनके घर के नहीं है। हाउ कैन दे टॉक लाइक दिस? पर वो ये भूल गए हैं कि वो अपने ही बहुत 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 जन बोलते हैं हॉस्पिटल में बदल गए हैं। बहुत जने बोलते हैं मजाक में, हमारा बच्चा हॉस्पिटल में बदल गया। हॉस्पिटल में तो जी हमारे पास गोरा बच्चा था, घर लेके आए वो काला कैसे हो गया? जरूर कोई चेंज हो गया, लेकिन मजाक में ये कही हुई बात बच्चे के जहन में सारी जिंदगी रह जाती है और वो वाकई में ये सोचता है कि शायद वो उस घर का नहीं। एक और कहानी शुरू होती है बिकॉज ऑफ योर स्किन। एनीबडी एल्स? लीना जी कुछ पूछना है आपको? मैम ये साइंस मैंने पहली बार सुना है और आई एम सो स्टंट कि आवर स्किन हैज टू डू समथिंग विद आवर लाइफ। मतलब हर बॉडी का हर हिस्सा हैज गॉट समथिंग टू डू विद लाइफ। कहने में ये भी आता है कि आपने अपनी शक्ल की झुर्रियां और बाल सफेद धूप में किए हैं, एक्सपीरियंस है। तो आपकी स्किन, आपके बालों का कलर, आपकी त्वचा की झुर्रियां सारी बताती हैं कि आपका एक्सपीरियंस कितना, और वो एक्सपीरियंस आपका पर्सनल होता है। और वो एक्सपीरियंस किसके साथ होता है? लोगों के साथ होता है। योर रिंकल्स टेल यू द एज। अगर आप पेड़ की भी त्वचा जानने, पेड़ की एज जानने की कोशिश करो तो उसकी बाक को जब आप ऐसे काटते हो तो वो कितने सर्कल्स हैं, उससे आप ये देख सकते हो कि क्या उम्र है पेड़ की। वो एक दिन में इतनी सारी सर्कल्स नहीं क्रिएट कर सकता है। इसी तरीके से एक दिन में हमने अपनी त्वचा को क्रिएट नहीं किया है, एंड येट उस एक्सपीरियंस को हम बोटॉक्स से गवाने की कोशिश करते हैं, हम स्किन लेजर से चेंज करने की कोशिश करते हैं। कहीं पे जब हम हमारी त्वचा दिखाती है एक्सपीरियंस, तो हम लोगों को दिखाना चाहते हैं कि वी आर यंग, वी आर स्टिल यंग।
तो ये यंग स्किन और ओल्ड स्किन भी आपको स्किन से ही पता लगता है. आपका सबसे पहला ये निशान कि ये इंसान क्या उसको बोलते हैं, ओल्ड है या यंग है, ये उसकी स्किन कैसी है, उसकी इलास्टिसिटी कैसी है, उसकी स्किन के ऊपर रिंकल्स कितने हैं, उसकी स्किन टाइट कितनी है, उससे पता लगता है. यू आर नॉट टाइट एनी मोर, यू आर लूज, विच मीन्स वॉट, जिंदगी में भी आपने समझ लिया है इतनी स्ट्रिक्टनेस, इतनी रिजिडनेस कोई काम आने वाली है नहीं. जिंदगी के लास्ट पड़ाव पे आके खड़े हो गए. आज भी अगर हम रिजिड हैं तो हमारी हड्डियां रिजिड हैं, और अगर हम रिजिड नहीं हैं तो हमारी स्किन लूज है. तो देखिए ये बैलेंस वाली होल स्टोरी है, ना ज्यादा ना कम. अगर आप जिंदगी में बैलेंस्ड रहो तो आपकी स्किन बैलेंस्ड है, पीएच उसका बैलेंस्ड है. चलिए अभी कौन बताएगा, एसिडिटी होती है स्किन के अंदर और एल्कलिनिटी होती है स्किन के अंदर. एसिड का मतलब क्या होगा? एसिडिटी होती है तभी व्हाइट ग्रे व्हाइट बाल तो इसीलिए हो जाते हैं ना हमारे. एसिड पीएच जो स्किन का वो कहते हैं ना डव में, पीएच ऑफ द स्किन विल बी एल्कलाइन नॉट एसिडिक, इसका क्या मतलब हुआ? वो बोलती सॉफ्ट सॉफ्ट त्वचा, इसका क्या मतलब हुआ? मतलब ये है कि जैसे जैसे हम बड़े होते हैं हमारी सॉफ्टनेस दूसरों की तरफ और दूसरों की सॉफ्टनेस हमारी तरफ कहीं से खो सी चली जाती है. और एसिड का मतलब गुस्सा हुआ. हमने अपनी स्किन के अंदर और क्या भर के रखा है? गुस्सा. इतना हसीन है तो प्यार कैसा होगा. देखिए आपकी स्किन ने आपकी एज कैरी करी, आपकी नेशनैलिटी कैरी करी, आपकी जिंदगी का तजुर्बा कैरी किया, मतलब आपका एक्सपीरियंस कैरी किया. आपको आप खुश हैं कि आप खुश नहीं हैं, आपकी रिलेशनशिप्स बने हुए हैं कि नहीं हैं, ये ड्राइनेस से और हाइड्रेशन से पता लगेगा. और बड़े मजे की बात तो ये है कि अगर आपका स्किन का पीएच रूखा रूखा है तो आप देखिए जिंदगी में कौन रुखा रुखा है आपके साथ, कौन आपको सॉफ्टनेस नहीं दे रहा है, और क्या आप अपने आप को पैम्पर कर भी रही हैं कि आप लास्ट ऑन द लिस्ट हैं? पहले चुन्नू मुन्नू, उसके मम्मी पापा, उसके पापा के पापा, उसके पापा के रिलेटिव, पापा की आंटी, पापा का ये, पापा का वो, और उनके दोस्त और उनके ये, और फिर मैं लास्ट में. छक्का नहीं, जीरो मारा खुद के लिए. मैं हूं ही नहीं, और दुनिया के लिए 24 घंटे मैं हूं. क्यों? क्योंकि दुनिया शायद मुझे कह दे कि तुम बहुत अच्छे हो. ये सुनने के लिए हम पता नहीं कितने घंटों लोगों पे निकाल देते हैं. वो भी करो, मैंने वो नहीं कहा कि वो मत करो, पर खुद को तो देख लो यार. शायद किसी कोने में आपने अपनी त्वचा को और अपने आप को छोड़ दिया है. और कैसे छोड़ दिया है? लाइक एज इफ इट डज नॉट बिलोंग टू यू, किसी और की है. जैसे देखिए हमारी स्किन ने बहुत सारे मेटामॉर्फोसिस में जाके यहां तक आई है. अगर आप मछली की स्किन देखो तो स्केल्स होते हैं, आप डॉग्स की स्किन देखो तो बाहर इतनी फर होती है. आपकी स्किन खुदा ने यहां तक पहुंचाने के लिए कितनी मेहनत करी होगी. क्या हम 5 मिनट की मेहनत अपनी स्किन पे नहीं कर सकते? और स्किन के साथ आपके अटैच्ड हैं बाल, तो आपकी बालों की सेहत और स्किन की सेहत कुछ इकट्ठी ही समझिए आप. मतलब अगर कोई आपसे जुदा हो जाता है तो आपके बाल उनके साथ चले जाते हैं. मतलब कहने का क्या है, थोड़े से आप उनके साथ और थोड़े से वो आपके साथ, गंजे होने लग जाते हैं हम लोग. गंजे अंजी, हमारे जब रिलेशनशिप्स हमसे दूर, क्योंकि स्किन के अंदर ही तो है ना बाल, बालों को स्किन ने पकड़ के रखा है. तो कितने हुए हमारे बालों, हमारी स्किन का काम प्रोटेक्शन देना, हमारे तजुर्बे को दिखाना. और सबसे बढ़िया जो मैं भूल ना जाऊं इसलिए यहीं पे रोक दिया मैंने अपने आप को, आपका फेस का एक्सप्रेशन क्या कहता है? आपके फेस का एक्सप्रेशन क्या कहता है? हैप्पीनेस, सैडनेस, एंगर, जॉय, यस, मेनी थिंग्स मैम, मेनी थिंग्स, पीस, योर काम, योर सेरीन, वेरी गुड शोभा,
It expresses a lot of things. आप क्या महसूस कर रहे हैं अंदर वो इस face will express. Face is the index of one's mind. अरे वाह निर्मल जी वाह वाह तो आप मैदान मार गए एक बार फिर से बोल दीजिए चलिए मैं आपको स्पॉटलाइट में ला रही हूँ जरा अनम्यूट कीजिए फिर से एक बार लाउड फेस इज द इंडेक्स ऑफ वंस माइंड समझ गए फेस इज द इंडेक्स ऑफ वंस माइंड और जैसे शोभा जी ने कहा कि बहुत सारी जितनी हमारी इमोशंस को हम छुपा छुपा के घूम रहे हैं वो सारे हमारे चेहरे पे नजर आती हैं और चेहरा तो चेहरे की स्किन को बहुत इम्पोर्टेंस दी गई है पूरी बॉडी पे आप मलाई नहीं लगाते हो सिर्फ अपने चेहरे पे और गाने कितने हैं बॉलीवुड में तेरे चेहरे में तेरे चेहरे से नजर नहीं उठती हम क्या देखे कौन गाना गा रहा है निर्मल जी फटाफट जोर से गाना गा दीजिए चलिए तेरे चेहरे से नजर नहीं हटती नजारे हम क्या देखे शाबाश मजा आ गया मैदान मान लिया आपने किसी और ने गाना गाना है स्किन के ऊपर प्लीज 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 किसी और ने गाना गाना है स्किन के ऊपर चेहरे पे सब फ्रीज हुए पड़े हैं आज अच्छा वो डव की एड है ना कैसे बोलते हैं कैसे वो बोलते हैं मेरी स्किन कैसी लग रही है देखिए रूई जैसा हाँ जी बिल्कुल आपको ये समझना है चेहरे की स्किन को बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंस दी गई है एंड चेहरे की स्किन के ऊपर आपका एक्सप्रेशन आता है उसके अलावा चेहरे की स्किन टेल्स आपके चेहरे से लोग अगर कोई प्ले चल रहा है और बिल्कुल इंसान बात नहीं कर रहा है So it is from the face that you will make out that they are happy, they are sad, they are how they are, right? और ये बहुत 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 जरूरी है आपका समझना कि आपका चेहरा is a giveaway क्योंकि दूसरी पूरी बॉडी को तो आपने कवर करके रखा है जब आपको सर्दी लगती है तो आपके गूज बम्स हो जाते हैं आपको डर लगता है तो आपका एक्सप्रेशन चेंज होता है गुस्सा आता है तो आपकी आंखें ऐसे हो जाती हैं आपको डर लगता है तो आंखें ऐसे बड़ी हो जाती हैं क्यों आपकी जो हाँ जी मैम व्हेन वी ब्लश आल्सो वी बिकम रेड व्हेन वी गेट एंग्री आल्सो वी बिकम रेड यस एंड व्हेन वी आर अफ्रेड और सिक वी बिकम पेल वेरी गुड व्हेन वी आर वेरी कोल्ड आवर स्किन बिकम्स अ लिटिल ब्लूइश टिंज अरे वाह मैदान मार लिया आगे और बताइए देखिए अगर हार्ट की प्रॉब्लम है तो आपकी स्किन क्या होगी नाखून के पास पास ग्रीन ग्रीनिश ब्लू ब्लैकिश ग्रीनिश ब्लैकिश हाँ जी आपकी स्किन शोभा बहुत अच्छे से आपने एक्सप्लेन किया आपकी स्किन आपके अंदर की बात बताती है तो स्किन को इतना लाइटली ना लें स्किन इज समथिंग दैट इज होल्डिंग यू टूगेदर और अगर मैं माइक्रोस्कोप के नीचे आपको दिखा सकती तो आप देखते कि हमारी स्किन जैसे आपको सामने से नजर आती है ऐसी नहीं है इट इज सो ब्यूटिफुल इट इज सो ब्यूटिफुल तो आपका चेहरा अगर आप सड़ू सड़ू बन के रहेंगे और सारा दिन करू करू करेंगे तो आपकी स्किन कैसी होगी चेहरे की सेम वे ड्राई होगी शाबाश तो आज के बाद क्रीम तो लगाओगे आप उसके साथ अपना एक्सप्रेशन अंदर का चेंज करोगे क्योंकि बाहर क्रीम लगा ली हमने और अंदर हमने हाइड्रेट नहीं किया अपने आप को तो उफ तौबा ये तो बहुत गड़बड़ हो गया समझ रहे हो जितना अंदर से और बाहर से एक जैसा होगा तो आपकी स्किन ग्लो एंड ब्यूटिफुल होगी आपको क्या जरूरी है फिर फेयर एंड लवली नहीं लगाते पुराने जमाने में लोगों के चेहरे छुपा दिया करते थे घूंघट के साथ औरतों के चेहरे घूंघट के साथ छुपा देते थे आज भी काफी कम्युनिटीज में लेडीज के चेहरे छुपा देते हैं और कोविड ने कुछ ऐसा किया कि हमारे आधे से ज्यादा चेहरा तो छुप गया मास्क के नीचे यहाँ तक हमारी आंखें ही रह गई अब हम तेरी आंखों के सिवा दुनिया में रखा क्या है ना तो ऐसे है कि यहाँ से यहाँ तक कवर हो गया
यहाँ से ये इतना पार्ट पोर्शन रह गया, अगर हमने इससे भी झूठ बोलना शुरू किया तो हो सकता है कि कुछ सालों के बाद ये भी कवर हो जाए, चौधरी का चांद बनेंगे फिर हम लोग। बिल्कुल, देखिए चेहरे से ना हमने लिप से और मुंह से बहुत झूठ बोले हैं, बहुत झूठ बोले हैं। किसी ने हमारे को पूछा आप कैसे हो जी, हमने बोला वी आर एब्सोल्युटली ओके, अंदर कैसे है कोयला बने हुए हैं, वी डोंट वांट टू मीट द पर्सन। तो सामने तो आ तुझे मैं दिखाता हूँ, और सामने जैसे ही आया, ओ यू आर सो प्रिटी, योर टीथ आर सो नाइस, येलो येलो लाइक पर्ल्स, मतलब कितनी बिचीनेस। तुमको नहीं पसंद है तो बोलो कि मुझको मिलना नहीं है, सामने वाले को भी चैन तुमको भी चैन, पर यू विल नॉट लीव योर किन बिहाइंड बिकॉज यू हैव योर स्किन, यू विल नॉट लीव योर किन बिहाइंड बिकॉज यू हैव योर स्किन, एंड येट तुम्हारी जिद है कि वो तुम्हें प्यार करें और वैलिडेट करें, बस वो तुम्हें सॉफ्टनेस देते जाएं ताकि तुम्हारी त्वचा ग्लो करे, पर तुम्हारा भी तो कुछ फर्ज बनता है, तुम्हारा भी तो कुछ फर्ज बनता है कि तुम उनको देख के जेन्युइनली अंदर से प्यार महसूस करो। अगर तुमने सिर्फ बाहर से दिखावा कर दिया, बर्थडे केक लाके रख दिया, लेकिन अंदर से जहर भरा हुआ है, वो जहर आपके चेहरे से, आपकी स्किन से नजर आएगा। योर स्किन इज अ परमिएबल मेम्ब्रेन व्हिच अलाउज इंफॉर्मेशन टू गो आउट एंड टू बी शोन टू द होल वर्ल्ड। इफ यू हैड योर वे यू विल हाइड एवरी बिट ऑफ यू। I believe we've been wearing a mask for many, many years, masking our emotions, masking what we really want to say to people, till God really created and covered a mask over our face. If and our eyes are anyway covered with spectacles, so we have nothing more to show to the world, because we have not we are externalizing everything. We are not sitting down, giving ourselves time and asking ourselves, hum chahte kya hai? तो चलिए यहाँ से 2 सेकंड के लिए लेट्स डू अ स्मॉल मेडिटेशन। मैम अनदर थिंग, स्किन आल्सो टिंगल्स व्हेन यू आर अफ्रेड, इट क्विवर्स व्हेन यू आर एक्साइटेड। यस, आई मीन स्किन आल्सो इंडिकेट्स सो मेनी अदर थिंग्स आल्सो मैम। एब्सोल्युटली, इट्स अ नॉन स्टॉप स्टोरी, एंड सबसे बड़ा स्किन इज योर बाउंड्री। यस मैम, ये बाउंड्री से समझ में आता है, दिस इज अनुमेता, दैट इज प्रीति, दैट इज शोभा। आपकी शक्ल बयान करती है आप कौन हो, आपकी आइडेंटिटी आपके चेहरे पे है। ब्लड टेस्ट तो आप बाद में जाके करा के आते हो, 2 लोगों के चेहरे मिला के आप बोलते हो, ओ शी इज लाइक हर मदर, ओ शी इज लाइक हर फादर, ओ शी इज लाइक दिस वन। मतलब ब्लड टेस्ट को हमने साइड पे कर दिया, वी डू फेस टेस्ट कि वाकई इसी फैमिली का है, गॉड फॉरबिड अगर वो किसी और का होए बच्चा तो पता नहीं क्या होए। बाहर की कंट्रीज में, स्पेशली इन चेक रिपब्लिक, इफ यू गो टू अ डॉक्टर दे विल आस्क यू क्वेश्चंस लाइक दिस, प्लीज डू नॉट गेट ऑफेंडेड बाय व्हाट आई वांट टू बी टेलिंग यू, आई एम टॉकिंग अबाउट कल्चर्स। इन इंडिया वी विल से, इफ वी गो विद अ चाइल्ड टू द डॉक्टर विल से, ओ मिसेस मेहता, एंड आई वुड से यस, हाउ ओल्ड इज योर चाइल्ड, राइट, दैट्स हाउ वी टॉक। एंड मिस्टर मेहता, हूएवर इज द मैन विद मी, यू मस्ट बी हिज फादर, दैट इज हाउ दे प्रेज्यूम। But if you go in Czech Republic to a doctor, a normal doctor, he will say, what's the name of the child? Are you his mother? Is he your partner or is he your father? Is he his father? They do not ever match faces because an average woman in Czech Republic has 8 relationships. Yes, an average woman and a man in Czech Republic has 8 relationships. So God bless you if you're going to match faces. Your face test will go for a toss. But in our country, हम बोलते देखा ना हमारा बच्चा बिल्कुल पप्पा पे गया है, हाय बिल्कुल मम्मी पे शक्ल गई है, अभी बाहर निकला नहीं है, इसको तो हम साइंटिस्ट बनाएंगे। मतलब आपकी ख्वाहिशों का महल वहीं शुरू हो जाता है। 11:53 है और क्लॉक मुझे बोल रही है कि बस कुछ तो कर, मुझे 3 मिनट की आपको मेडिटेशन करानी है टू काम यू डाउन, बट आई विल गो विद द लास्ट स्लाइड्स फर्स्ट एंड देन वी विल टेक यू थ्रू द मेडिटेशन, सो दैट मैं पीसफुली मेडिटेशन कर सकती हूँ, एंड देन प्रीति कैन जस्ट टेल अस दैट इट्स ऑल डन। थैंक यू प्रीति फॉर होल्डिंग द क्लास टुगेदर, आई रियली डीप रिगार्ड्स फॉर हर, शी इज अ वेरी डेडिकेटेड पर्सन फ्रॉम व्हाट आई नो, इट्स अमेजिंग हाउ डेडिकेटेड शी इज। तो आज आपने सीखा मेटा मीनिंग्स ऑफ द
स्किन प्रॉब्लम्स, हमने दो स्किन प्रॉब्लम्स को भी एनालाइज किया और कनेक्शन देखा, और अब हम मेडिटेशन करेंगे टू लेट गो ऑफ एनीथिंग दैट वी आर होल्डिंग टुगेदर। आपको मैं बहुत बहुत थैंक्स बोलना चाहती हूँ, और अगर आपको आज का एक्सपीरियंस अच्छा लगा तो प्लीज शेयर योर एक्सपीरियंस एट गेट सेट अप एंड हैशटैग गेट सेट अप फेसबुक पे जाके डालिए कि आज आपने क्या समझा। आपको मैं नोट्स भेजूंगी और वहां पे 4 स्टार्स हैं, उसके आप 5 भी कर सकते हो, वैसे भी 5 स्टार्स मिलती हैं, 4 स्टार वाला कुछ बार मिलता नहीं है। और अगर आपको नहीं पसंद आया तो भी लिख दीजिएगा कि ये चीज अच्छी नहीं लगी और ये अच्छी लगी, और दिल खोल के दोनों चीजों को बताया कीजिए, बयान कीजिए, ताकि मुझ तक वो पहुंचे। शुक्रिया। इफ यू रियली लाइक व्हाट वी डिड टुडे, डू इनवाइट अ फ्रेंड ऑफ योर्स, डू शेयर आवर लर्निंग ऑफ दिस क्लास विद योर रिलेटिव्स, विद पीपल, एंड हेल्प योर फ्रेंड्स टू रजिस्टर फॉर द क्लास। गेट सेट अप इज डूइंग समथिंग दैट इज रियली अमेजिंग। इट वॉज माई ड्रीम एंड इट फील्स लाइक माई ड्रीम हैज गॉट मैनिफेस्टेड। व्हेन आई यूज्ड टू से व्हेन आई ग्रो ओल्ड Above 50, I would like to have a school of my own. Of course, मैंने अपना school तो नहीं create किया, but Get Set Up has given me an opportunity to be a part of a school which is amazing and amazing and amazing. So, right now, if you really want to be part of Get Set Up community, you can host the interest group and suggest a new class. So, this is where we are going to get into meditation. So I would want you to, and we have about 4 minutes, which is good enough, guys. Close your eyes. Close your eyes. Breathe. Focus on your breath. Keep breathing. Relax your feet. Relax your legs, your stomach, your back. I want you to start relaxing your face. Allow every pore of your skin to relax. I first want you to give gratitude to all your ancestors who are sitting in your skin, saying thank you to your nani, your dadi, your dadu, your nanu. To your mom, to your dad, for giving you this skin, to giving you this protection. I want you to imagine that you are looking into the mirror now and looking at your face. I want you to observe your face properly. चेहरा नजर आता है।
की झलक दिखाई देती है आपको अपने चेहरे पे, उससे शुक्रिया कीजिए। के लिए उनको देख के कहिए कि थैंक यू, आपने मुझे अपना चेहरा दिया, अपनी पहचान दी। उनकी आंखों में देखना है जिनके जैसे आपका चेहरा है, और उनको कहना है कि आज से मैं अपनी जिंदगी अपने स्टाइल में जीऊंगी। शुक्रिया, आपने मुझे बहुत साल तक प्रोटेक्ट किया, पर आज से मैं मेरी जिंदगी मेरी तरह जीऊंगी। एंड दिस इज माई लाइफ, ये मेरी जिंदगी है। चेहरा आपका है लेकिन ये मेरी जिंदगी है। आज से मैं मेरी जिंदगी मेरी तरह से जीऊंगी। आई लेट गो ऑफ ऑल द एक्सपेक्टेशंस, वाउज, कर्सेस अक्रॉस स्पेस एंड टाइम जो आपके चेहरे ने लिए और मेरे चेहरे ने लिए। आज के लिए, आज के बाद मैं मेरे लिए जीऊंगी, अपने आप को खुश करने के लिए जीऊंगी, और मैं आपको प्रॉमिस करती हूं कि मैं खुश होके आपको दिखाऊंगी। बस यहीं से आप, यू विल गो एंड वी आर साइनिंग ऑफ राइट नाउ, एंड यू विल टेल द लास्ट वर्ड्स टू देम, आई फॉर माई सेल्फ, यू फॉर योर सेल्फ, आई विल मेक यू प्राउड, and I will do something of my life. And when we stop this telecast right now, you will walk away from your chair telling to that person, thank you very much for all your protection and thank you for all the lives that you have protected me. But from here on, I live my life. Thank you. Thank you, Preeti. Thank you, everybody. I hope you enjoyed the session.